देखिए ये तो सभी को पता है कि जो एरोप्लेन्स होते हैं वो करोड़ों के आते हैं और उनमें एक से बढ़कर एक हाईटेक सिस्टम्स भी लगे होते हैं। और क्या आपने कभी प्लेन्स के दरवाजों पर गौर किया है कि कभी भी किसी भी एरोप्लेन का दरवाजा ऑटोमेटिक नहीं होता है, उसे क्रू मेंबर्स के द्वारा हमेशा मैनुअली ही खोला और बंद किया जाता है। अब क्योंकि प्लेन्स में मैक्सिमम स्टाफ फीमेल सी होती है, उनमें से काफी सारी फीमेल स्टाफ से वो भारी भरकम दरवाजा बंद भी नहीं होता है। और इसके बावजूद भी एरोप्लेन बनाने वाली कंपनियां दरवाजों में ऑटोमेटिक सिस्टम्स क्यों नहीं देती है? देखिए जो एरोप्लेन्स होते हैं वो स्टार्टिंग से ही बहुत ज्यादा रिस्की होते हैं और मान लीजिए कभी इमरजेंसी के टाइम में इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम फेल हो गए तो ऐसे में लोगों की जान को खतरा हो सकता है। और दूसरा रीजन ये है कि ऑटोमेटिक दरवाजा लगाने से एरोप्लेन की कीमत बढ़ेगी और उसके मेंटेनेंस का खर्चा भी बढ़ेगा।